क्या आपको लगता है खरांटे लेना बस एक आदत है, ये एक नॉर्मल चीज़ है और इसका कोई नुकसान नहीं है? तो आप ये जान लीजिए, यह मिथ आपकी नींद और सेहत दोनों पर बुरा प्रभाव डाल सकता है और कई केसेस में यह जानलेवा भी हो सकता है। फैक्ट ये है कि कांस्टेंट स्नोरिंग, अगर आप 3 से 5 दिन हफ्ते में लगातार 3 महीने तक खरांटे लेते हैं तो यह एक स्लीप एपनिया का सिम्टम हो सकता है। जल्द ही इसका इलाज कराइए क्योंकि इसका इलाज पूरी तरह से संभव है। डीएम कीजिए हमें स्लीप एपनिया टाइप करके, हमारी टीम आपको जल्द ही कांटेक्ट करेगी। धन्यवाद।